हेलो मेरे प्यारे बच्चों। आज फिर मैं आपके लिए लाई हूँ एक नई कहानी और इस कहानी का शीर्षक है संगत का असर। तो चलिए जानते हैं क्या है कहानी। ये कहानी है जंगल में रहने वाली एक पैरेट फैमिली की, जिसमें दो छोटे मासूम बच्चे भी थे और माता पिता अपने इन बच्चों के लिए प्रतिदिन भोजन की तलाश में जंगल में जाते थे। फिर एक दिन रोज की तरह जब दोनों माता पिता भोजन की तलाश में अपने घर से निकले तो उस शाम कुछ अलग हुआ। उस शाम जंगल में बहुत तेज तूफान आया, इतना तेज कि दोनों बच्चे अलग अलग दिशाओं में जा गिरे और इस तूफान ने जंगल में बहुत विनाश कर दिया। और इस तूफान के कुछ सालों बाद एक राजा अपने कुछ सैनिकों के साथ जंगल में शिकार के लिए आया, लेकिन ना जाने कब राजा रास्ता भटक गया और अकेला रह गया। अब जंगल में चलते चलते राजा इतना थक गया कि वो विश्राम के लिए सोचने लगा कि तभी उसे एक पेड़ नजर आया, जहाँ पर वो विश्राम के लिए जा खड़ा हुआ। लेकिन तभी उसे एक आवाज़ आई, लूट लो, लूट लो, ये तो राजा है, इसके पास बहुत सारा सोना है, इसे लूट लो। राजा को समझ नहीं आया कि ये आवाज़ कहाँ से आई। उसने यहाँ वहाँ देखा, उसे कोई दिखाई ना दिया कि तभी वो आवाज़ वापस आई, इसे लूट लो, ये चला जाएगा, इसे लूट लो। राजा की नज़र अचानक से पेड़ पर बैठे एक पंछी पर पड़ी और राजा ने सोचा, ओह, लगता है ये पंछी चोरों का खबरी है और मैं अकेला हूँ, मेरा यहाँ से चले जाना ही उचित है। और ये सोचकर राजा वहाँ से भागने लगा और भागते भागते राजा थक गया और अब राजा एक जगह विश्राम करना चाहता था। तो राजा फिर से एक पेड़ के नीचे जा खड़ा हुआ और अचानक फिर से उसे वैसी ही आवाज़ आई, आइए राजन, मैं आपकी क्या सेवा कर सकता हूँ। राजा ने यहाँ वहाँ देखा, उसे कोई दिखाई ना दिया कि वही आवाज़ फिर से उसे आई, बताइए राजा, मैं आपकी क्या मदद कर सकता हूँ। राजा की नज़र पेड़ पर गई और वैसा ही पंछी उसे यहाँ भी दिखाई दिया। राजा ने सोचा, ये कैसे संभव है, एक जैसे दिखने वाले पंछी अलग अलग वाणी बोलते हैं। तो राजा ने उस पंछी से ये सवाल किया। तो पंछी ने जवाब दिया, राजन, पहले आप मेरी कुटिया में आइए, मेरी कुछ सेवा लीजिए, मैं आपको सारी कहानी सुनाता हूँ। और ये कहकर वो पंछी राजा को अपने साथ अपनी कुटिया में ले चला और वहाँ पहले तो उस पंछी ने राजा को जलपान कराया और फिर अपनी कहानी बताना शुरू किया। राजन, मैं और मेरा भाई जब बहुत छोटे थे तो जंगल में एक तूफान आया और उस तूफान के कारण मेरा भाई चोरों के गिरोह में जा गिरा और चोर बन गया और मैं साधु के आश्रम में आ गिरा और साधु बन गया।
और इस तरह उस पैरेट ने अपनी सारी कहानी राजा को सुना दी। तो बच्चों, कहानी से शिक्षा क्या मिली? कहानी से शिक्षा मिली, यदि हम अच्छी संगत में रहते हैं तो विचार भी अच्छे ही मिलते हैं, और यदि हम बुरी संगत में रहेंगे तो उनका असर भी बुरा ही मिलेगा।